वैगनार और VXI मॉडल है 17 मॉडल, और इसमें ऑटोमेटिक गियर है। बट गाड़ी क्या है कि बैटरी डाउन होने की वजह से स्टार्ट नहीं ले रहा। चाबी तो ऑन हो रहा है, ठीक है, बट जैसे हम इसको सेल्फ मारना चाह रहे हैं नहीं ले रहा पावर जनरेट पूरा। तो ये हमारा MCAT का JS12 जंप स्टार्टर है। इससे हम इसको सपोर्ट देंगे और स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए हम इसको कनेक्ट करेंगे यहाँ बैटरी के पास। इसको पकड़ेंगे। इसको यूज़ करने के लिए सबसे पहले क्या करना है कि ये जो यहाँ कनेक्टर दिया है इसके ऊपर का कवर हटाना है, और इसको इस तरीके से दिया गया है डिज़ाइन की ये ऐसे ही लगेगा। जैसे ही लगेगा ये रेड और ग्रीन ब्लिंक करेगा। फिर आपको ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो पॉजिटिव टर्मिनल लगा देना है, और यहाँ का नेगेटिव को नेगेटिव टर्मिनल लगा देना है। और ऐसे ही ये स्टॉप हो गया ब्लिंकिंग। अब यहाँ से ये बटन को प्रेस कर देना है। अब हम सेल्फ मारेंगे। सेल्फ मारिए, ब्रेक पे लाद धके, ब्रेक पे लाद धके, क्लच रख मारने न्यूट्रल करो, न्यूट्रल करो, न्यूट्रल। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा गाड़ी स्टार्ट हो गया। जैसे ही स्टार्ट हो जाएगा ये हम निकाल लेंगे यहाँ से, ताकि बैक करंट ना आए इसमें, सेफ्टी के लिए। एक बार रेस करो, इंजन रेस करो, आवाज़ सुन सकते हैं यहाँ पे। गाड़ी हमारा स्टार्ट हो गया। तो इस तरीके से मैंने इसके MCAT JS12 जो कि जंप स्टार्टर है उसका इस्तेमाल करके ये बैटरी डाउन हो जैसे जो गाड़ी स्टार्ट ले रहा था उससे स्टार्ट कर लिया। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे, बाय।